समर सीजन, रेनी सीजन एंड विंटर सीजन। समर सीजन ग्रीष्म ऋतु। इस मौसम में बहुत गर्मी होती है, तेज धूप निकलती है और तापमान भी ज़्यादा रहता है। लोग हल्के कपड़े पहनते हैं, ठंडी चीज़ें खाते हैं, आइसक्रीम, पानी और फल खाते हैं। रेनी सीजन वर्षा ऋतु। वर्षा ऋतु में खूब बारिश होती है, नदियाँ और झरने भर जाते हैं, चारों ओर हरियाली दिखाई देती है। यह मौसम किसानों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। विंटर सीजन शीत ऋतु। सर्दी का मौसम बहुत ठंडा होता है, कई जगहों पर बर्फ गिरती है। लोग गर्म कपड़े पहनते हैं और गर्म चीज़ें जैसे चाय, सूप और कंबल का उपयोग करते हैं।